गांव के इस पुराने शहर में जब बारिश के बाद मिट्टी की खुशबू फैलती थी तो सुसर जी अक्सर पुरानी कुर्सी पर बैठकर खामोशी से दूर तक देखते रहते। उनकी आंखों में बरसों का तजर्बा था, मगर अब उनमें एक अजीब सी तन्हाई बसी हुई थी। बेटा शहर के कामों में मसरूफ रहता, बहू यानी सिहर अक्सर दिन भर घर के कामों में लगी रहती। सिहर अभी जवान थी, शौहर का साथ कम ही नसीब होता, मगर दिल में एक अजीब सी खाली जगह रहती। वो सुसर का बहुत एहतराम करती थी, मगर कभी कभार उनकी नज़रें जैसे कुछ कहना चाहती थीं, कुछ ऐसा जो लफ्ज़ों में नहीं था। एक दिन बारिश बहुत तेज थी। घर के सब लोग काम पर निकल गए थे, सिर्फ सिहर और सुसर घर में थे। छत टपकने लगी तो सिहर ने पानी संभालने के लिए बाल्टी रखी। सुसर जी ने कहा, बेटी तुम पीछे हिट जाओ, मैं देख लेता हूं। मगर जब वो लकड़ी के तख्ते पर चढ़े तो पैर फिसल गया। सिहर ने फौरन दौड़कर संभाल लिया। वो लम्हा शायद चंद सेकंड का था, मगर वक्त जैसे रुक गया। सिहर के हाथों ने सुसर को थाम रखा था, उनके दिल तेजी से धड़क रहे थे। दोनों ने एक दूसरे की आंखों में देखा, न कोई लफ्ज़ बोला, न कोई हरकत, बस एक खामोशी जो सब कुछ कह गई। सिहर फौरन पीछे हिट गई, शर्म के मारे नजरें झुका ले। सुसर जी ने आहिस्ता से कहा, बेटी कभी कभी दिल कुछ गलत महसूस कर लेता है, हमें अपने दिल को काबू में रखना चाहिए। सिहर के होंठ कपकपाई, जी मैं समझती हूँ अब्बा जी। इस दिन के बाद वो दोनों कभी अकेले ज्यादा देर ना बैठे। मगर जब कभी सह में ठंडी हुआ चलती आ शाम को रोशनी मांद पड़ती तो दोनों के दिलों में वो लम्हा एक धुंधले ख्वाब की तरह वापस आ जाता। न कोई गुनाह था, न कोई वदा, बस एक एहसास जो कभी बयां न हुआ। वक्त गुजरता गया। सिहर के शौहर ने अचानक शहर की नौकरी छोड़कर वापस आने का फैसला किया। सिहर के दिल में एक सुकून सा उतर आया, जैसे कोई बोझ उतर गया हो। सुसर जी भी मुतमईन थे, मगर कभी कभार उनकी नज़रें अब भी खिड़की के इस कोने पर जा ठहरत जहां एक दिन सिहर ने उन्हें संभाला था। एक दिन सिहर ने चुपके से कहा, अब्बा जी इस दिन जो हुआ वो बस इत्तेफाक था, मगर इसने मुझे सिखा दिया कि रिश्ते कितने नाजुक होते हैं। सुसर जी मुस्कराए, हाँ बेटी, और यही समझ इंसान को इंसान बनाती है। शाम ढल गई। आसमान पर बादल छुट गए और सह में वही खुशबू फिर से फैल गई। अब दोनों के दिल मुतमईन थे, एक एहसास के साथ कि कभी कभार जिंदगी हमें ऐसे मोड़ पर ले आती है जहां जज्बात को जुबान नहीं, खामोशी को समझना पड़ता है।